अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही स्पेशल और रेस्टोरेंट की बहुत ही फेमस किस्म की कढ़ाई, जो कि है बलोची टिक्का कढ़ाई। जैसे कि नाम से ही जाहिर है कि एक बलोची टिक्का कढ़ाई है, तो बहुत डिफरेंट से फ्लेवर के साथ आज की ये रेसिपी बनने वाली है। बलोची जितने खाने मैंने जो है ट्राई किए हैं, जो आपके साथ भी शेयर किए हैं, सबका ही जो रिस्पॉन्स है, जो फीडबैक है, बहुत अच्छा मिलता है। क्योंकि लिटरली ये इतने जायकेदार, इतने डिलीशियस और इतने लजीज किस्म के खाने बनकर तैयार होते हैं कि हर किसी को ही ये बेहद पसंद आते हैं। मुझे उम्मीद है इसकी फाइनल लुक देख के ही आपको आइडिया होगा कि ये कितनी जायकेदार, कितनी बेहतरीन सी जो है रेसिपी बनने वाली है। तो शुरू करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले जो है यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है। अब इसमें शामिल करेंगे ऑयल। ऑयल जो है यहाँ पे थोड़ा ज्यादा क्वांटिटी में जाता है, लेकिन आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि एट द एंड जाके हमने इस एक्स्ट्रा ऑयल जितना है वो सारा निकाल लेंगे। अभी यहाँ पे मैंने 1.5 कप ऑयल का इस्तेमाल किया है और साथ ही इसके शामिल करेंगे यहाँ पे 1 कप पानी। अब आप हैरान हो रहे हैं जी, अभी तो फ्लेम भी ऑन नहीं किया और ठंडे ऑयल में ही हमने जो है पानी का इस्तेमाल किया है। और अब हम पहले यहाँ पे फ्लेम को ऑन करते हैं और उसके साथ ही यहाँ पे हम इसमें शामिल करेंगे चिकन। चिकन जो है वजन में 1 किलो है। यहाँ पे मैंने थाई वाले पोर्शन, इसका लेग और थाई वाला जो होता है वो लिया है। आप लोग चाहें तो इसका चेस्ट वाला हिस्सा भी ले सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि इस कढ़ाई में मेरे ख्याल में ज्यादा अच्छा जो है फ्लेवरफुल जूसी चिकन यही वाला ही बनता है। अब हम यहाँ पे इसकी अच्छे से यहाँ पे भुनाई करेंगे, क्योंकि अगर हम सिर्फ ऑयल में चिकन को फ्राई करते तो चिकन जो है ऊपर की लेयर उसकी बहुत हार्ड हो जाती और वो इतना जूसी भी ना रहता अंदर से। लेकिन साथ इसके जब पानी का इस्तेमाल करते हैं तो चिकन जो है वो टेंडर होता है, जूसी भी रहता है, अंदर तक जूसी रहता है। इसकी ऊपर वाली लेयर फ्राई भी होती रहती है, क्योंकि ये ऑयल और पानी का मिक्सचर है। अब चूल्हे की आंच यहाँ पे मीडियम हाई रखनी है। तकरीबन हाई आंच हमने रख के यहाँ पे हमने चिकन को फ्राई करना है। यहाँ पे इसी के साथ हम सिर्फ जो है स्पाइसेस में अभी नमक का इस्तेमाल करेंगे। नमक यहाँ पे मैंने आधा टेबल स्पून नमक का इस्तेमाल किया है। नमक इसलिए शामिल किए ताकि चिकन इसी स्टेज पे ही अंदर तक सॉल्टी रहे और नमक अंदर तक इसके एब्जॉर्ब होगा। तो अब हम यहाँ पे सिर्फ नमक के साथ ही इसको 5 से 6 मिनट के लिए यहाँ पे फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसको कवर करेंगे। कवर करके मीडियम आंच पे हमने इसको पकाना है 6 से 7 मिनट के लिए। इतनी देर में चिकन जो है अच्छी तरह से टेंडर हो जाएगा और पक जाएगा। चिकन के बड़े पीसेस इस्तेमाल करें फिर तो जाहिर है आपको टाइम ज्यादा देना पड़ेगा कवर करके, लेकिन यहाँ पे मैंने चिकन का छोटा पीस जो एक कढ़ाई कट पीस होता है वो ही जो है इस्तेमाल किया है और ये 7 से 8 मिनट इनफ है इसके लिए। कवर हटाते हैं और ये सिचुएशन है चिकन की। चिकन का कलर भी चेंज है, चिकन जो है अच्छी तरह से यहाँ पे पक रहा है। अच्छा, अब इसमें शामिल करेंगे जो इस कढ़ाई का गेम चेंजर है और वो है अदरक लहसुन का पेस्ट। नॉर्मल कढ़ाई की निस्बत या नॉर्मल सालन की निस्बत इसमें जो है ये पेस्ट ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने इस्तेमाल किया है और इसी के साथ ही 2 टेबलस्पून हमने लहसुन को फाइन काट के डाला है। 2 चीज़ें यहाँ पे शामिल कर रही हूँ। एक अदरक लहसुन का पेस्ट है जो कि पेस्ट फॉर्म में जा रहा है। दूसरा लहसुन को हमने फाइन काटा है, छोटा छोटा बारीक सा काट के वो यहाँ पे डाला है। बलोची टिक्का कढ़ाई की जो असल एक इंग्रेडिएंट आप कह सकते हैं, जो इसका मेन एक आप इसका पार्ट कह सकते हैं, वो यही लहसुन है। लहसुन का फ्लेवर ही चिकन के अंदर जाएगा। अब जी आंच को हाई पे रखना है और हाई आंच पे हमने इस चिकन को जो है फ्राई करना है। आहिस्ता आहिस्ता इसका जितना पानी है ये इवेपोरेट होता जाएगा, खुश्क होता जाएगा और लास्ट में सिर्फ ऑयल ही बचेगा। तब तक चिकन भी अच्छी तरह से हमारा जो है अंदर से पक चुका होगा और ऊपर से भी ये फ्राई हो चुका होगा। अब हम इसमें शामिल करेंगे हरी मिर्चें। 10 से 12 हरी मिर्चें लेके हमने यहाँ पे डाली हैं। अच्छी तरह से धोने के बाद ये जो हरी मिर्चें हैं इनके ऊपर एक एक मैंने कट लगाया है। छुरी की मदद से कट लगा के ही यहाँ पे शामिल किए हैं, क्योंकि अगर बगैर कट के शामिल करेंगे तो गर्म तेल के अंदर जब ये फ्राई होंगी तो हो सकता है कि ये फट भी जाएं और चेहरे पे, हाथ पे आपके आ सकती हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए हरी मिर्चों के ऊपर कट ज़रूर लगाएं, छोटे छोटे कट लगा लें ताकि इनके अंदर हवा ना रहे। अच्छा, अब ये आपके सामने चिकन का कलर काफ़ी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन भी हो चुका है, पानी भी सारा इवेपोरेट है। अब सिर्फ ये ऑयल ही बचा है। अब हमने इसको मज़ीद नहीं पकाना, ठीक है। मज़ीद यहाँ पे फ्राई करेंगे तो चिकन बिल्कुल ड्राई हो जाएगा ऊपर से और फिर अंदर से जूसी भी नहीं रहेगा। हमने इसको 1 मिनट या 2 मिनट के लिए यहाँ पे दम वाली आंच पे रखना है, और ताकि इसका एकदम जो मॉइस्चर निकला भी है वो भी सारा इसके अंदर रिटेन हो और वो इसके अंदर ही रहे। अब जी कवर हटाते हैं तो बस चिकन यहाँ पे बिल्कुल डन है। चूल्हा बंद करके इसको चूल्हे से उतार लेते हैं।
अब अगला काम क्या करना है, हमने इसको छलनी में छान लेना है। मकसद क्या है हमारा, ये इसके अंदर जितना ऑयल है वो सारा ही हमने निकाल के अलग करना है, क्योंकि ये जो बलोची टिक्का कढ़ाई है इसमें अगर हम यहाँ पे ऑयल रखेंगे या थोड़ा सा रिमूव करेंगे, आधा रिमूव करेंगे आधा रहने देंगे, तब बहुत ज़्यादा ऑयल जो है वो होगा, क्योंकि हमने इसको डीप फ्राई किया है। तो अगर अब हम यहाँ पे ऑयल छोड़ते हैं थोड़ा सा इसके अंदर तो फिर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हो जाएगा। तो इसलिए छलनी में जो जितना एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा निकाल लेते हैं। और ये सारे मसाले गरम गरम चिकन हो तब हम डालेंगे, क्योंकि अगर चिकन थोड़ा सा भी ठंडा हो गया तो फिर क्या होगा, मसाले जो है आपके अंदर तक एब्जॉर्ब नहीं होंगे, उनका फ्लेवर जो है अंदर तक नहीं जाएगा। चिकन सारा एक दूसरे बर्तन में हमने डाल दिया है। तो अब हम इसमें शामिल करेंगे लाल मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, कुटी लाल मिर्च 1/2 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टेबलस्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून, चाट मसाला पाउडर 1 टेबलस्पून। और अब हम इसमें शामिल करेंगे लीमू का रस। 5 से 6 लीमू लेने हैं, उनका रस निचोड़ लेना है। बेसिकली लीमू का रस जो हमें चाहिए 3 से 4 चम्मच चाहिए, टेबल स्पून जितना हमें ये लीमू का रस चाहिए। वो आपने फ्रेश वाला जूस ही निकाल के डालना है। इसी का फ्लेवर, इसी की खुशबू जो आएगी ना एकदम से कमाल की आएगी। लेमन का सारा जूस निकाल के हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब हमने इसको दोबारा से किसी भी दूसरी प्लेट से कवर करना है और कवर करके हमने इसको शेक करना है। गरम चिकन है, अभी मसाले ऊपर से कच्चे डाले हैं, तो इसको जितना अच्छा शेक करेंगे, लेमन का जूस सारे स्पाइसेस चिकन को अच्छी तरह से लगेंगे। और 2 मिनट के लिए फिर आपने इसको कवर करके ही रखना है, क्योंकि अभी चिकन गर्म है, अंदर इसकी जो है एक स्टीम सी पैदा होगी, थोड़ा सा एक मॉइस्चर पैदा होगा और सारे जो मसाले हैं वो चिकन के अंदर तक जो है उनका फ्लेवर जाएगा। तो बस अब कवर हटाते हैं और ये आपके सामने जितना अच्छा शेक किया है, सारे मसाले चिकन के एक एक पीस को अच्छे से लगे हैं। अगर हम वैसे करते तो इतना अच्छा मसाला जो है ना लगता। अब हम डालेंगे फाइनल के लिए यहाँ पे हरा धनिया, अदरक जूलियन शेप में कट की है मैंने इसको। अगेन दोबारा से हम इसको हल्का सा शेक करेंगे ताकि जो हरा धनिया है वो भी सारे चिकन पे अच्छे तरह से फैले। तो बस ये यहाँ पर रेडी हो चुका है बेहतरीन, बहुत ही शानदार, मसालेदार, चटखारेदार सा बलोची टिक्का कढ़ाई। ये वो टिक्का कढ़ाई है जो कि कढ़ाई एक इसका नाम तो है, लेकिन इसमें कढ़ाइयों वाली कोई सूरत नजर नहीं आती, क्योंकि ना तो इसके अंदर किसी भी तरह की कोई ग्रेवी है, ना ही प्याज टमाटर का इस्तेमाल है। लुक इसकी काफी ड्राई है। बेसिकली इसको सर्व भी ऐसे किया जाता है। आप लोग चपाती के साथ लेंगे तो फिर आपको इसके साथ किसी भी तरह की कोई सॉस, कोई रायता वो बनाना पड़ेगा। राइस के साथ ले रहे हैं तो बेस्ट ऑप्शन इसका राइस के साथ ही कॉम्बिनेशन इसका बनता है, क्योंकि इसमें किसी तरह की ग्रेवी नहीं है, लेकिन जो हमने मसाले डाले हैं, जो इसके अंदर लहसुन का फ्लेवर है, जो चिकन के अंदर तक जो है मसालों का, स्पाइसेस का एरोमा है, उसने इस चिकन को बहुत कमाल का बनाया है। लिटरली मेरे कहने पे एक बार इसको जरूर ट्राई करें। ये मत सोचें कि कच्चे मसाले जा रहे हैं तो जी इनका क्या हाल होगा, ये कि जी किस तरह से एकदम से, मतलब कि ये हमारे लिए इतने बेनिफिशियल तो नहीं है, एकदम से कच्चे मसाले डाल के हम लोग खा रहे हैं। लेकिन एक बार इसको जरूर ट्राई करें, क्योंकि मसाले डालने के बाद हमने अच्छे से शेक किया है, चिकन गर्म था, उसको कवर किया, तो मसालों का जो फ्लेवर है, जो एरोमा है, वो चिकन के अंदर तक जो है इन्फ्यूज हुआ है। तो एक पीस चिकन का उठाते हैं, मैं आपको चेक कराते हैं, ये चेक करें मसाले अच्छे से इसके ऊपर जो है लग चुके हैं। इसको मैं तोड़ती हूँ तो ये आपके सामने बहुत जूसी चिकन है, मॉइस्ट चिकन है, ड्राई नहीं है, क्योंकि एक कंसेप्ट ये जा रहा होता है कि जी डीप फ्राई किया है तो चिकन एकदम से हार्ड हो जाएगा, अंदर से जूसी नहीं रहेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है, अच्छी तरह से टेंडर चिकन है। हाथ लगाने से चिकन के पीसेस टूट रहे हैं, तो एक यही अच्छी जो है बलोची टिक्का कढ़ाई की निशानी है। इसी के साथ ही यहाँ पर वीडियो का इख्तिताम करते हैं। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो अपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।